बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर में तो वैसे वाइट मीट सभी खाते हैं, लेकिन यूजुअली डक मीट जो होता है वो कभी कभार खाते हैं। जब किसी को शौक होता है तो यूजुअली चिकन ही प्रेफर करते हैं। तो ऐसे ही आज मैं आपके लिए डक की रेसिपी लेकर आई हूँ। अब हम अपनी रेसिपी जो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बड़ा बर्तन लिया जिसमें मैंने बहुत ज़्यादा गर्म पानी लिया और जो डक है इसको इसमें डाला, लगभग 10 मिनट ऐसे ही रखा। इसके बाद हमने जो डक के फेदर्स होते हैं वो सब साफ किए, सब निकाले। ध्यान रहे कि जो पानी है वो गर्म होना चाहिए। अगर आपने ठंडा पानी रखा है तो फेदर्स आसानी से नहीं निकलेंगे। और साफ करने के बाद अब जो डक है, अब हम इसको रोस्ट करेंगे। और जितना आप इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे उतना ही इसमें टेस्ट अच्छा होता है। और वाइल रोस्टिंग आप इसको ऐसे एक साइड से फिर दूसरे साइड से फ्लिप करेंगे ताकि अच्छे से रोस्ट हो जाए। इसके बाद हम डक को थोड़ा सा साफ़ करेंगे, जहाँ से ये ज़्यादा ये ब्लैक हो गया है इसको थोड़ा सा साफ़ करेंगे और इसके वो कांटे जैसे होते हैं वो निकालेंगे। और इसके बाद हम इसके छोटे छोटे हिस्से करेंगे, पीसेस में इसको कट करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी मम्मा ने इसको पीसेस में कट किया। और इसके बाद एक बड़ी पैन ली है मैंने, जिसमें मैंने हल्दी का 1 चम्मच डाला और जो लहसुन है उसको चॉप किया था और उसके मैंने लगभग 2-3 चम्मच डाले ताकि जो डक की स्मेल है वो अच्छे से निकल जाए। अब जो डक मीट है वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा उबलने देंगे ताकि जो इसकी स्मेल है वो निकल जाए, क्योंकि लहसुन जो है इससे स्मेल जल्दी भाग जाती है। और ये जो पानी है ये हम फिर डिस्कार्ड करेंगे। एंड गाइस प्लीज़ डोंट गेट कंफ्यूज्ड कि आज मेरा जो इंडक्शन है वो भी चेंज है, काउंटर भी चेंज है। एक्चुअली मैं मायके आई हूँ और यहाँ पे ये रेसिपी बना रही हूँ। कुछ देर पकने के बाद हम इसका जो पानी है वो डिस्कार्ड करेंगे और इसको अच्छे से वॉश करेंगे। और इसके बाद हम लेंगे प्रेशर कुकर में, मैंने यहाँ पे पानी लिया है जिसमें मैंने लहसुन की 2 चम्मच जो मैंने चॉप करके रखा था, 2 चम्मच ऐड किए। और इसी के साथ मैं इसमें बड़ी 2 इलायची, छोटी 4 इलायची और एक बड़ी दालचीनी का टुकड़ा डालूंगी। और इसमें मैंने फेनल सीड्स यूज़ किया, आप चाहे तो सौंफ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी डालूंगी और इसी के साथ मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे। अब हम जो डक मीट है वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसको बस स्टीम पे पकने देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि ऑलमोस्ट 70% ये पक ना जाए। और कुछ टाइम के बाद आप देख सकते हैं जो डक का मीट है ऑलमोस्ट 70% डन है। अब हम इसको निकाल के रखेंगे और ये जो डक स्टॉक है इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। अब मैंने यहाँ पे जो लोटस स्टेम होता है जिसको हम नदर बोलते हैं उसको मैंने बड़ा बड़ा काटा है ऐसे। तो हम इसको हल्दी वाले पानी में ऐड करेंगे ताकि जो होल्स में मिट्टी वगैरह होती है वो साफ़ हो जाए। अब आप देख सकते हैं कि जो नदरू है वो बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। अब हम इनको एक साइड से निकाल के रखेंगे। अब मैंने दूसरी साइड से शलगम ली है जिसको मैंने थोड़ा सा येलो कलर देने के लिए, यानी कि अच्छा सा कलर आ जाए, मैंने इसको थोड़ी सी हल्दी मली है
और इसके बाद हम इन सब चीज़ों को फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और अब हम इसमें जो लोटस स्टेम है वो ऐड करेंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और कुछ देर फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो नद्रू है वो अच्छे से फ्राई हो गए हैं और इसको हम अब निकाल कर इसमें शलगम डालेंगे और शलगम को भी अच्छे से फ्राई करेंगे। शलगम जो है ये भी अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इसको भी साइड से निकालेंगे और इसी तेल में हम जो डक मीट है इसको फ्राई करेंगे। डक मीट जो है ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको हम निकाल के रखेंगे। अब हम इसी के लिए एक पेस्ट बनाएंगे जिसके लिए मैंने इसी ऑयल में एक बड़ा साइज़ एक प्याज जिसको मैंने स्लाइसेस में काटा था और इसको ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद हम इसमें ज़ीरा 1 चम्मच ऐड करेंगे और इसको अच्छे से ब्राउन करेंगे ताकि जो डक करी है इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। अब आप देख सकते हैं कि जो प्याज है ब्राउन हो गए हैं। इसके साथ मैं इसमें थोड़ी सी फेनल सीड्स ऐड करूँगी। मैं ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि ऑलरेडी मैंने वहाँ पे डार्क स्टॉक में यूज़ किया है और थोड़ा सा लहसुन ऐड करूँगी। और लहसुन ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा मिलाएंगे और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा और मिलाएंगे। मिलाने से क्या होगा कि इसका जो पेस्ट है वो ठीक बनेगा और इसकी में कलर भी अच्छा आता है। और इसी के साथ मैं इसमें हल्दी 1 चम्मच डालूँगी और लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। मैंने यहाँ पे लगभग 3 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली है और आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे जितना तीखा आप खाते होंगे। यूजुअली ये जो रेसिपी है ये तीखी ही बनती है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा अच्छा सा पेस्ट तैयार हो गया है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसी के साथ हमने जो नदरू रखे थे साइड में फ्राई करके वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से इसी के साथ मिलाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि जो तेल है वो साइड्स में आ गया है। अब हम यहाँ पे इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और ऐसे ही हम इसके साथ शलगम भी ऐड करेंगे और इसको भी मिलाएंगे। थोड़ी देर शलगम को भी मिलाने के बाद हम इसमें ढक ऐड करेंगे और ढक को भी अच्छे से मिलाएंगे। अब मैंने इनको अच्छे से मिलाया और जो मैंने साइड में डार्क स्टॉक रखा था अब हम उसी में इस सब को ऐड करेंगे।
और ऐड करने के बाद अगर आपको लगता है कि जो डार्क स्टॉक है वो कम है, आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे नहीं किया क्योंकि डार्क स्टॉक ऑलरेडी ठीक था। और ये इसमें डालकर हम इसके ऊपर थोड़ी सी जो सूखी मेथी होती है वो ऐड करेंगे और इसको ऐसे ही पकने देंगे। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप स्टीम भी दे सकते हैं, लेकिन स्टीम से उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है जितना कि ऐसे पकने से आता है। तो अब आप देख सकते हैं जो हमारी रेसिपी है वो बिल्कुल तैयार है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल।